सो गाइस, एक छोटे से टब के अंदर हमने गर्म पानी ले लेना है। पानी बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। हमने बच्चे के पैर इस पानी के अंदर रखने हैं और पैर रखने से पहले आप पानी को चेक कर सकते हैं, कहीं पानी बहुत ज़्यादा गर्म ना हो। एक स्टूल लेकर के उसके ऊपर हम बच्चे को बिठा देंगे और इसके अंदर हम बच्चे के पैरों को रख देंगे और इस गर्म पानी से हमने बच्चे के पैरों की सिकाई करनी है। आप देख सकते हैं कि बच्चे खूब एंजॉय करते हैं इस तरीके की सिकाई को। और उसके बाद हम बच्चे की चेस्ट में और बच्चे की कमर में थोड़ी सी विक्स वेपोरब लगा देंगे, जो बच्चों के लिए स्पेशली आती है। इससे बच्चे को जो भी ठंड लगी होगी वो सारी छूमंतर हो जाएगी।